कमजोरी में ताकत। आसमान को छूते सब्जे से भरे पहाड़ों के दरमियान एक बड़ा पहाड़ भी था। ये पहाड़ आसपास के तमाम पहाड़ों से ऊंचा था। दूसरे पहाड़ इसके सामने बहुत छोटे लगते थे। इस पहाड़ को अपने पहलवान जैसे वजूद पर बहुत गरूर था। अगर कोई जानवर और परिंदा इस पर घर बनाने की कोशिश करता तो पहाड़ उसको शदीद गुस्से से घूरने लग जाता। इस वजह से किसी को इस पर घर बनाने की हिम्मत नहीं होती थी। इसके गरूर और गुस्से की वजह से कोई भी इसको अपना दोस्त नहीं बनाता था। इसी पहाड़ के पास एक नन्ही मुन्नी सी मासूम गुलहरी भी रहती थी। ये गुलहरी बहुत रहमदिल और मासूम मिजाज की थी। वो उछलती कूदती हुई कभी इस तरफ भागती तो कभी उस तरफ चली जाती। गुलहरी को इसकी मासूमाना बातों की वजह से सब गुल्लू कहते थे। गुल्लू सारा दिन खेलती रहती और दरख्तों पर लगे फलों से अपना पेट भर लेती थी। गुल्लू सुबह सवेरे स्कूल भी जाती थी, मगर आजकल स्कूल में छुट्टी थी। गुल्लू अपनी क्लास में सबसे ज़्यादा ज़हीन थी। हर साल पहले नंबर पर आती थी। एक दिन गुल्लू स्कूल से वापस घर आई तो थोड़ी देर के लिए पहाड़ों के पास चली गई। आज गुल्लू बहुत खुश थी क्योंकि उसको उस्तानी ने अव्वल इनाम दिया था। गुल्लू खुशी से उछलती फुदकती पहाड़ों के पास चली गई। बड़े पहाड़ ने गुल्लू को देखा तो उसे तंग करने का सोचा और बोला, गुल्लू तुम इतनी छोटी हो मगर फिर भी बहुत खुश हो। अगर कोई तुमको अपने पाँव के नीचे कुचल दे तो तुम मिनटों में मर सकती हो। खुश तो मुझे होना चाहिए। मैं बहुत ताकतवर और बड़े वजूद का मालिक हूँ। मेरी बेपनाह ताकत से जानवर डरते हैं। मैं जिसको घूर कर देखूं तो वो मुझसे दूर भाग जाता है। तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई जो मेरे पास आकर उछल कूद कर रही हो? गुल्लू ने पहाड़ को देखा और मुस्कुरा कर बोली, चच्चा पहाड़, तुमको अपनी ताकत पर इतना गरूर नहीं करना चाहिए। कुदरत ने हर किसी को उसकी ज़रूरत के मुताबिक वजूद और ताकत दी है। अगर आपको बड़ा वजूद दिया है तो इसमें भी उसकी रज़ा है। मैं बहुत छोटी हूँ तो ये भी उसकी मर्ज़ी है। आपको अपनी ताकत पर जो गरूर है वो कुदरत को सख्त नापसंद है। आपको अपना मिजाज नरम रखना चाहिए ताकि हर कोई आपसे दोस्ती करने पर फ़ख्र महसूस करे। पहाड़ ने गुल्लू की बातें सुनी तो उसको शदीद गुस्सा आ गया। उसने गुल्लू को कहा, तुम मेरे एक पत्थर का बोझ नहीं उठा सकती। कुदरत ने मुझे जो ताकत दी है उस पर मुझे फ़ख्र है। किसी में इतनी मजाल नहीं जो मुझसे मुकाबला करे। मैं सब पहाड़ों से ताकतवर हूँ। गुल्लू ने पहाड़ की तरफ देखा और बोली, ये सच है, मुझ में आपसे ज़्यादा ताकत नहीं है और ना ही मैं आप जितनी बड़ी हूँ। और ये भी सच है, आप मुझ जैसे छोटे नहीं हैं और मेरी जितनी ताकत भी नहीं रखते। बड़ा वजूद होना कोई बड़ी बात नहीं है, मगर बड़ापन होना सबसे बड़ी अक्लमंदी है। मैं आपकी तरह आसमान पर छाए बादलों को छू नहीं सकती और ना ही मैं दरिया के पानी पर अपना साया डाल सकती हूँ। पहाड़ ने गुल्लू की बातें सुनी तो अकड़ कर बोला, देखा, तुमने भी मेरी ताकत को मान लिया है, मगर याद रखो ये बातें बहुत कम हैं। मैं इन सब बातों से कहीं ज़्यादा ताकत वाला हूँ। तुम इस हवाले से मेरा क्या मुकाबला कर सकती हो? गुल्लू ने पहाड़ की तरफ मुस्कुरा कर देखा और बोली, चच्चा पहाड़, इसमें कोई शक नहीं है, आप मुझसे कई गुना बड़े हैं और ताकतवर हैं, मगर मैं आपको सिर्फ इतना कहूँगी कि आप मुझे ये बादाम तोड़कर दिखा दें। आप मेरी तरह दौड़कर दरख्त पर चढ़कर दिखा दें, मेरी तरह उछल कूद करें। ये कहकर गुल्लू ने बादाम को अपने जबड़े में दबाया तो वो टूट गया। गुल्लू ने एक छलांग लगाई और दरख्त पर चढ़ गई। गुल्लू उछलती कूदती दरख्तों पर लगे फलों को तोड़कर खाने लगी। पहाड़ गुल्लू की तमाम हरकतों को देख रहा था। शर्मिंदगी से उसका चेहरा उतर चुका था। उसको अपनी ताकत पर जो गरूर था वो अब ख़त्म हो चुका था। पहाड़ ने शर्मिंदगी से अपनी नज़रें झुका लीं और गुल्लू से बोला, प्यारी गुल्लू, तुमने मुझे सीधी राह दिखा दी है। मैं खुद को बड़ा अक्लमंद समझता था, हर किसी को खुद से छोटा और कमतर समझता था। अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मुझे माफ़ कर दो। मेरा वजूद तमाम लोगों के लिए हाजिर है। जिसका दिल चाहे मुझ पर घर बनाए या मुझ पर आकर खेले। गुल्लू, तुम बज़ाहिर बहुत छोटी और कमज़ोर हो, मगर तुमने मुझे असल ताकत दिखाकर दिल जीत लिया है। बेशक कुदरत
ہر ایک کو اس کی ضرورت کے مطابق وجود اور طاقت عطا کرتی ہے۔ اچھے بچوں، کسی کو کمزور مت سمجھو، ہو سکتا ہے وہ کمزور ہو کر بھی تم سے زیادہ طاقتور ہو۔